إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. حضرین گرامی، خطبہ جمعہ میں بیشتر لوگ موجود رہے ہوں گے. تقوی کے حوالے سے چند پہلوؤں پر بات میں نے کی تھی، اور چونکہ خطبے کا ایک محدود وقت ہوتا ہے، اس حساب سے بہت ساری باتیں اس میں سے رہ گئی تھیں، اور جو باتیں کی گئی تھیں وہ بھی کافی اختصار سے. آیت جو میں نے پڑھی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے دو باتیں اس میں بتائی ہیں، ایک تو روزے کی فرضیت اور ایک اس فرضیت کا مقصد، اور اسی ضمن میں ایک بات یہ بھی بتا دی ہے کہ یہ روزہ کوئی تم پر خالی نہیں ہے، اور لوگوں پر بھی، تم سے پہلے لوگوں پر تھا. تو بنیادی باتیں دو ہیں کہ روزہ فرض ہے. روزہ کیا ہے؟ روزہ فرض ہے تو روزہ کیا ہے وہ آپ کو معلوم ہے، ایک پورا صبح سے شام تک لے کر کے، اور پھر پورے مہینے ایک پورا سسٹم ہے، ایک اس کا ڈھانچہ ہے، ایک اس کی روح ہے، کچھ فرائض ہیں، کچھ سنن ہیں، کچھ نوافل ہیں، ایک پورا طریقہ ہوتا ہے کہ رمضان کیسے گزارا جائے، اس کا کیا طریقہ ہے، اس کا کیا سسٹم ہے، اس کے بارے میں کیا حکم ہے، کیا منع ہے، وہ پوری تفصیلات ہیں. تو روزہ اس کا نام ہے. اس روزے کا بنیادی فارم، بنیادی ڈھانچہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک خاص وقت تک کھانے اور پینے سے رکے رہنا، تو یہ فرض ہے. اس کا مقصد لعلکم تتقون، تاکہ تم لوگ تقوی حاصل. یہ میں نے بتایا تھا کہ آخر رمضان میں تقوی کس سسٹم سے ہمارے اندر آتا ہے. جس کو تقوی ہم کہتے ہیں، وہ تقوی آخر آتا کدھر کدھر سے ہے، کیسے کیسے اندر داخل ہوتا ہے. جس کو تقوی کہا جاتا ہے یعنی بچنا، جس کو تقوی کہا جاتا ہے یعنی ڈرنا، جس کو تقوی کہا جاتا ہے اللہ سے رابطہ، تو یہ چیز کیسے ہمارے اندر آتی ہے، کیا ہم محسوس بھی کرتے ہیں کہ ہمارے اندر آ رہی ہے. تو میں نے یہ بتایا تھا کہ آپ ایسے جنرل محسوس نہیں کرتے، کیونکہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہم گناہگار بندے ہیں، کچھ ہی کام کر پاتے ہیں، کچھ ہی کاموں سے رک پاتے ہیں، تو ہم کو کیا فائدہ ہوتا ہوگا. میں نے آپ کو اس نفسیات سے نکالا تھا کہ آپ اس سے باہر نکلیے، آپ دیکھیے کہ جتنا آپ کر رہے ہیں اتنے کا بھی کتنا فائدہ ہے آپ کو، اتنے کا بھی کتنا فائدہ آپ کو ہے. پھر میں نے مثال دے کے بتایا تھا کہ یہ جو روزہ ہے، یہ جو نماز ہے، یہ جو حج ہے، یہ جو زکوٰۃ ہے، اس کی جس بھی شکل میں آپ عمل کر رہے ہیں، اس پر جس بھی صورت پہ آپ عمل کر رہے ہیں، جو بھی موجودہ صورت ہے، موجودہ جو ڈھانچہ ہے ہمارے عمل کا، یا ہماری بے عملی اور بدعملی جو اس میں شامل ہے، تو جو تھوڑا موڑا ہم عمل کر رہے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ ہے کہ ہمارا کلمہ بچا ہوا ہے، ہماری توحید بچی ہوئی ہے، ہمارا اللہ سے رابطہ بچا ہوا ہے، ہمیں کوئی مرتد نہیں کر سکتا، ہمیں پیسے دے کر کے کوئی کسی دوسری جگہ سجدے نہیں کروا سکتا، ہمیں ہمارے اسلام سے کوئی نہیں پھیر سکتا، ہمیں کوئی 500 کروڑ دے کر کے رسول کو گالی نہیں دلوا سکتا، ہم کو کوئی 1000 کروڑ دے کر کے ہمارے ماتھے کو کہیں لے جا کے جھکا نہیں سکتا،
हमारी गर्दनों को काटने के लिए कोई आके खड़ा हो जाए फिर भी हमसे ला इलाहा इल्लल्लाह के सिवा कोई कुछ और नहीं कहलवा सकता। ये देन है इसी रोजे की, इसी ज़कात की, इसी नमाज की। अगर ये रोजा का जो भी छोटा मोटा फॉर्म तुम्हारे पास है, जिस भी तरीके से तुम अमल कर रहे हो, चाहे कम कर रहे हो चाहे ज्यादा कर रहे हो, अगर नहीं करते तो ये कलिमा तुम्हारा तुमसे छिन जाता। फिर तुम्हारे सर कहीं और झुकने लगते, तुम्हारी पेशानियां कहीं और झुकने लगती, पैसे दे करके तुम्हारा नाम कोई तब्दील करवा लेता, पैसे दे करके तुमसे सजदे कोई करवा लेता, पैसे दे करके रसूल की तौहीन कोई करवा लेता, पैसे दे करके शायर इस्लाम के खिलाफ तुमसे कोई बयान दिलवा लेता। ये सब नहीं हो रहा है, इसी की बरकत है। इसको समझने की चीज है। तुम समझते हो कि कहां से आता है, आता है यही अगर हटा दो तो फिर ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं रह जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो अपना ला इलाहा इल्लल्लाह का जो बंदे का ताल्लुक है अल्लाह से, इस ताल्लुक को संभालने के लिए, इस ताल्लुक को ठहराने के लिए, इस ताल्लुक को रोकने के लिए, इस ताल्लुक को बने रहने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फराइज व वाजिबात की एक फहरिस्त लगा दी है कि कम से कम वो ढांचा जब रहेगा तो अल्लाह से ताल्लुक बिल्कुल लिया बंदे का टूटने नहीं पाएगा, और बंदा बढ़ा के बनाना चाहेगा तो इसमें बना भी लेगा। तो रोजे का मकसूद क्या है कि शैतान की भाग दौड़ के रास्ते तंग हो जाएं, शैतान की गुजरगाहें तंग हो जाएं, ये खाने के रास्ते से, ये पीने के रास्ते से, ख्वाहिशात के रास्ते से, शहवतों के रास्ते से, आरजुओं के रास्ते से, तमन्नाओं के रास्ते से शैतान अपनी गुजरगाहें बनाता है, अपने रास्ते बनाता है, उसके रास्ते खुलते हैं। रोज़ा जब आता है तो उसके वो रास्ते तंग हो जाते हैं, वो गुजरने की सकत उसके अंदर नहीं रह जाती। ये रोजे का मकसूद है। इसी को कहते लाल लकुम तत्तकून, ताकि तुम लोग बच सको। यानी एक तरफ खुद अपने नफ्स को ढाल मजबूत बनाओ और एक तरफ शैतान को भी कमजोर करो। दो काम एक साथ होते हैं, एक तो हम खुद इतने मजबूत होना चाहते हैं, और अल्लाह तबारक व तआला का मकसूद है कि हम खुद इतने मजबूत हों कि शैतान का वार हम पर ना पड़े। और दूसरा मकसद ये भी है, उसी में दोनों जुड़ा हुआ है, कि शैतान को रास्ता भी ना मिले, उसकी गुजरगाह भी तंग हो जाए। इसीलिए उसको बांध दिया गया है और आज़ाद कर दिया गया है हमको, कि मतलब हम आज़ाद माहौल में अमल कर सकें। मैं इसकी हिकमत भी आगे बताऊंगा आपको। तो अगर हमारा इल्म, अगर हमारा हुनर, अगर हमारा फन, अगर हमारा दिमाग, अगर हमारे हाथ, अगर हमारे पैर, तिजारत की सलाहियतें, खेती करने की सलाहियतें, हमारा सारा इल्म अगर रोटी उगाने में, रोटी पकाने में लग जाए, रोटी उगाने, रोटी पकाने में अगर लग जाए तो फिर मकसद क्या है? तो ये जो रोटी पकाना और रोटी उगाना, ये मकसद नहीं है, बल्कि इस रोजा इसी हकीकत को समझा रहा है कि हम लग जाएं जो रोटी दे रहा है उसके साथ। यानी रिज्क पर राजिक को हम तरजीह दे रहे हैं, जो रिज्क है इस पर हम राजिक को तरजीह देने का तजर्बा कर रहे हैं, और ये तजर्बा देर तक रहना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इल्ला सौम फइन्नहु ली, हदीस कुदसी है, व अना अजजी बिही यदउ शहवतहु व तआमहु मिन अजली, कि रोजा, रोजे की जजा तो मैं ही दे सकता हूं। अल्लाह तबारक तआला फरमाते कि रोजे की जजा तो मैं ही दे सकता, फइन्नहु ली, वो मेरे ही लिए है, वाना अजजी बिही, उसका बदला मैं ही दूंगा। हालांकि जकात का बदला भी अल्लाह ही देगा, नमाज का बदला भी अल्लाह ही देगा, लेकिन रोजे के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने खास तौर पे एक कलिमा इरशाद फरमाया ताकि बंदों के अंदर हौसला आए। और इसलिए कि इसके रिया नहीं कर सकते आप इसमें रिया नहीं कर सकते, आप दिखा के क्या रोजा रह सकते हैं? आप रोजे में कुछ दिखा ही नहीं सकते आप अंदर पानी पी ले तो आपका रोजा टूट गया, वहीं अंदर ही, अब किसको दिखा रहे हैं आप वहां पे? तो इसमें रिया नहीं हो सकता, आपके उसमें रिया नहीं हो सकता, अल्लाह के लिए रिया नहीं हो सकता। तो कहा मैं उसका बदला मैं ही दूंगा, यदउ शहवतहु व तआमहु, यदउ शहवतहु व तआमहु, अपने ख्वाहिशात को छोड़ता है, अपने खाने को छोड़ता है, मिन अजली, मेरी खातिर, सारा लुत्फ इसी मिन अजली में है, इसी मेरी खातिर में है, मुझसे मिलने के लिए आया था मेरा भाई, मेरी खातिर मेरा बेटा स्टेशन पे आया था,
मेरी खातिर मेरे बेटे ने इतना लंबा सफर किया है, मेरी वजह से मेरी बीवी ने जाग करके खाना बनाया है, वरना जागना उसके लिए इतने टाइम, उठना और बीमार थी, मुश्किल था। तो ये जब ये मेरा लगता है, जब ये मेरी लगती है, तो इंसान का जज्बा जवान हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इनायत कितना किया है कि मेरा मिन्ना चली, मेरी खातिर मेरे बंदे ने खाना छोड़ा है, पीना छोड़ा है, ख्वाहिश छोड़ी है, तमन्ना छोड़ी है, आरजू छोड़ी है, तो वह अनाजी भी मैं ही बदला दूंगा। तो अल्लाह ने ये मेरे कलब इस्तेमाल कर दिया हम लोगों के लिए कि मेरी खातिर छोड़ा है। सब सब क्या है नमाज, सब मैंने मतलब पूरा दिन क्या है, मेरी खातिर। पूरा दिन क्या है, पूरा दिन सिर्फ एक लफ्ज है, मेरी खातिर। सारी इबादतें जो हम कर रहे हैं, सारी बुराइयों से जो हम रुक रहे हैं, सारे जो नवाफिल हम कर रहे हैं, उसमें अल्लाह को क्या मिलने वाला, मेरी खातिर। हमने अल्लाह के लिए किया और अल्लाह ने कबूल कर लिया कि मेरी खातिर किया, बस हासिल जिंदगी। इबादत का हासिल यही है कि अल्लाह ये हमारे बारे में फरमा दे कि मेरे बंदे ने मेरे लिए किया है। अगर आपके पास कोई आए आपके लिए नहीं आया, आया और ऐसे ही मिल लिया, तो आप क्या कहते हैं, अरे कौन आता है, वो तो आए थे वहीं, तो वो तो बातें बना रहे हैं, वो तो आए थे फुला मकसद के लिए, तो इधर भी आना हो गया, कौन आता है। आप समझिए इस मेरे का मतलब, कि मेरे लिए का मतलब क्या होता है, कितना इसके अंदर मतलब, कितनी इनायत है अल्लाह तबारक व तआला, सारा लुत्फ इसी में है। हमारे मुंह से नागवार बू निकलती है, अल्लाह तबारक व तआला को मुश्क से ज्यादा पसंद है। कौन इतनी इनायतें करेगा, कौन इतनी रहमतें करेगा। वो पाक परवरदिगार बुलंद जो सुबहान है, जो पाक है, जो मुकद्दस है, जो मुनज्जा है, जो मुबर्रा है, उसको बंदे के मुंह की नागवार बू मुश्क से ज्यादा अजीज हो, इससे ज्यादा रब की इनायत और क्या चाहिए। वकान अल्लाहु शाकिरन अलीमा, और अल्लाह शुक्र करने वाला है। यानी किसी के अमल को ऐसे ही नहीं अल्लाह तबारक व ताला छोड़ देता। अगर आप अल्लाह के लिए कर रहे हैं तो फिर अल्लाह तबारक व ताला आपको अता करेगा। तो ये रोजा जो है, ये बंदे का जो अल्लाह से राबता होता है, एक खातिर का राबता, मेरी खातिर किया, तो इस पूरे शऊर के साथ आप रमजान गुजारें। इस पूरे शऊर, जैसे ही आप किसी की बुराई करने जा रहे हैं, कोई गलत लफ्ज डालने निकालने जा रहे हैं, जैसे ही आपसे निकला, जैसे ही आपने सोचा मैं रोजा से हूं, अस्तगफिरुल्लाह, फिर आप रुक गए, भले निकल गया, लेकिन निकल गया अभी दूसरा नहीं निकलने दिया, और जो निकल गया उसके लिए क्या, अस्तगफिरुल्लाह, किस लिए, रोजे से, अल्लाह तबारक व तआला के लिए मैंने रोजा रखा। तो ये पूरे महीने जब आप इसका तजर्बा करेंगे मुसलसल, पूरे एहतिसाब क्या, पूरी गिन गिन करके, कुरान कितना खत्म किया, नमाज कब छूटी, नमाज कितनी पाबंदी से हो पाई, नफिल किस तरह पढ़ा, तौबा कितना कर रहा हूं, दुआ कितना कर रहा हूं, ये पूरा आप गिन गिन के अगर करेंगे, और किस एहसास, कहां कहां नमाज में ध्यान उधर जा रहा है, कहां सवाल ले जा रहा हूं, जैसे ही भटकता जैसे फिर सवाल के ले आए, जैसे ही भटका जैसे फिर सवाल के ले आए, इस पूरी कैफियत के साथ अगर आप अल्लाह के लिए रोजा रखते हैं, तो वो तकवा दिखेगा, जिसको ऐसे दिखना कहते हैं खुल करके, तो उसको पूछना नहीं पड़ेगा मौलाना साहब से कि मतलब तकवा कहाँ आया, वो आपको खुद खुद दिखेगा कि तकवा ही आया। तो मैंने बाद में समझाया ना कि कलमे की ऐसी हिफाजत होती है, तो इस तरह से तो आपको समझ में आया, लेकिन जब इस तरह आप करेंगे तो मुझे मिसाल दे के समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी को नहीं जरूरत पड़ेगी, फिर आप खुद दिख के आएगा कि ये रमज़ान का फ़ायदा है, ये लअल्लकुम तत्तकून है, ताकि तुम लोग तकवा हासिल करो। तो मैं इंफरादी ज़िंदगी ज़्यादा बताया था, बल्कि वही बताया था, इज्तिमाही ज़िंदगी पे रोज़ा क्या असर करता है। मिसाल के तौर पे बहुत आसान सी बात है, जैसे घर पे कोई आता है, बच्चे से कोई सामान मांग रहा है, मदरसे के बच्चे से कोई सामान मांग रहा है, उस्ताद ने मना किया हुआ है, तो वहाँ आसानी क्या होती है, अपने ऊपर कोई इल्ज़ाम नहीं लेने का है, भाई कह दिया कि वह मौलाना ने मना किया है, खलास, हम हट गए। मस्जिद में कोई मामला है, कोई इजाज़त लेना चाह रहा है, भाई इजाज़त चाहिए, भाई हम लोग क्या कर सकते, ट्रस्टी ने मना किया है। तो इसमें होता क्या है, आप महफूज रह जाते हैं और सारा जोर दूसरे पे चले जाता है। अल्लाह के रसूल ने भी एक कलमा सिखाया है कि जब आपसे कोई झगड़ा कर रहा हो, आपको गाली दे रहा हो, आपकी गैरत को ललकार रहा हो, और ऐसा महसूस हो रहा हो कि मैं जवाब नहीं दूंगा, लोग कहेंगे बुज़दिल है, मैंने जवाब नहीं दिया तो कि लोग मतलब ताकत नहीं इसके पास है,
मैंने जवाब नहीं दिया तो लोग कहेंगे कोई गरीब आदमी है, ऐसा कैसे हो सकता गाली दे के चले जाए। तो आप चारों तरफ से आपको वसवसे आएंगे और फिर आप जवाब देते हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल ने एक आसान सा बता दिया कि जब कोई झगड़ा करे तो मत करो और कह दो इन्नी सायम में रोजे से, मतलब अपनी सारी परेशानी रोजे के जिम्मे डाल दो और महफूज हो जाओ, अब तुम्हारी गैरत नहीं उठेगी। भाई कर सकता था लेकिन रोजे से हूं, नहीं तो बताता, लेकिन रोजे से हूं तो आप महफूज हो गए। और एक प्रैक्टिस जब आपको हर हर मरहले में रोजे से हूं बार बार जब होगी, गीबत करने में, बुराई करने में, कोई गलत काम करने में, कोई झगड़ा करने में, कोई बहस करने में, कोई जिदाल करने में, जब तरह तरह से आपको तजर्बा होगा मैं रोजे से हूं, तो फिर ये तजर्बा जो अंदर दाखिल होता आप देखेंगे तो नहीं लेकिन आपकी जिंदगी पे गैर शौरी तौर पे असर डालेगा, समाज पे असर डालेगा, समाज में झगड़े कम हो जाएंगे महीने भर के लिए कम से कम। तो गैर मुस्लिम समझेंगे कि आखिर इनके यहाँ महीने भर झगड़े क्यों कम हो जाते हैं, तो रोजे से कम उनको असर जाएगा। लेकिन हम रोजे की वजह से ज्यादा झगड़ा करते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। शहवत है, बीवी को आदमी छोड़ देता है, और आमतौर पे रोजे की वजह से शुरू के दिनों में शहवत भड़कती है इंसान की, जिनसी शहवत जैसे खाने की शहवत भड़कती है। जब आदमी रोजे से होता था तरह तरह के खाने की तरफ उसका दिमाग जाने लगता है, शाम से वो तलाशता है, देखो होटलों में बैठे रहते हैं सर, गलियों का नाम चटोर गली हो गया कहीं कहीं, एकदम हमारे भिवंडी में चटोर गली है बाकायदा, वो है वो क्यों हुआ, चटोर लोग मतलब पहुँचते रहते हैं सब 12-1 बजे तक खाते रहते हैं। मैं तो गाँव में रहता था, सुनता था कि बम्बई में जो है एक नान और एक दूध की सहरी करते लोग, मतलब मैं सोच नहीं पाता था कि आखिर कैसे वो जिंदा रहते, कौन लोग कौन से, मतलब मुंबई में कोई आसमान से उतरी हुई मखलूक है क्या, मतलब कैसे लोग ऐसा कहते, लोग फजाइल बयान कर जो यहाँ से जाते थे कि शर्म के मारे चुपके, भाई अभी कहेंगे ये तो ज़्यादा खाते हैं, तो कुछ चुपके से बोलते नहीं थे, लेकिन दिल में था कि आखिर कैसे ये लोग गुजर कर लेते हैं। तो वो जो 12-1 बजे तक खाते रहते हैं, तजर्बा हुआ यहाँ आगे कि जब 1 बजे तक ये खाते रहते हैं ठूस करके, तो शहरी में खाने का मौका कहाँ है। मैं तजर्बा हुआ, अपना भी तजर्बा हुआ कि अब वो इधर से खा लीजिए, तो खा करके पता चला जब शहरी करने गए तो खा ही नहीं पा रहे हैं, आधा गिलास दूध पी के काफ़ी हो गया। तो ये खाने की जो ताकत भड़कती है, ये शहवत जो भड़कती है, और अल्लाह ने रोका हुआ आप रुक जाते तो समाज पे उसका असर पड़ता है। कम से कम आप महीने भर नजर पड़ती है, सबसे परेशान को नजर का मसला है, हर एक के साथ ये होता है। तो आप बार बार आप संभालिए अपने आपको, नजर उठे फिर गिरा लीजिए जल्दी से, इन्नी सायम में रोजे से। तो इस तरीके से उठे और गिराएं, आदमी ऐसे फितने में पड़ जाता है, कोई अच्छी चीज नजर आ रही है ठहर जाती है नजर, आदमी संभाल ही नहीं पाता है, कोई इरादा भी अगर गलत नहीं है तब भी नहीं नजर संभाल पाता, तो वो जल्दी से फिर संभाल ले, थोड़ा अपने आप को अंदर से कंट्रोल करके फिर नजर को संभाल ले। तो इस तरीके से प्रैक्टिस करे, तो ये प्रैक्टिस पूरे समाज पे काम करेगी, पूरे मुआशरे पे काम करेगी। गैर शौरी तौर पर आप समझ नहीं पाएंगे कहाँ फायदा हो रहा है, लेकिन वो फायदा फैल जाता है। कैसे होता है, वो माल कंपनी से आता है ना, एक कंपनी से, लेकिन वो जो उससे कितने लोग जुड़े, लूम का कारखाना है तो कितने लोग जुड़े हैं, जब आप ऐसे नहीं दिखता है, लेकिन जब सबकी दुकान बंद होती है, जब सबके चायखाने बंद होते हैं, जब वो मिल की दुकानें बंद होने लगती हैं, जब वो उधर कपड़ा बेचने वाले, मतलब चीज़ एक है लेकिन किस तरह शाख दर शाख फैली हुई है, वैसे चीज़ एक है आप समझ नहीं पाते, लेकिन अंदर से इतना उसकी जड़ें उसकी फैल जाती हैं कि आप समझ नहीं पाते इसका फ़ायदा कहाँ कहाँ जा रहा है। तो नज़र की हिफाजत होगी। और रमज़ान, कुछ लोगों ने रमज़ान को ज़कात का महीना बना लिया है, वो सारा समेट के रखते हैं उसके बाद रमज़ान में दे देते हैं फारिग। असल में रमज़ान फ़राइज़ का महीना नहीं है, ये फ़र्ज़ का महीना नहीं है। कुछ लोग सोचते हैं कि भाई रमज़ान आया तो 5 वक्त नमाज पढ़नी, तो इसका 5 वक्त का महीना नहीं है। कुछ लोग सोचते रमज़ान आया तो कुरान ख़त्म करना है, कुरान ख़त्म करने का महीना नहीं है। रमज़ान आया तो ज़कात देंगे, ज़कात का महीना नहीं है। 5 वक्त की नमाज तो हमेशा पढ़नी है, हमेशा फ़र्ज है। ज़कात जब आपका वक्त हो गया आपको देना है, नमाज ज़कात कुरान तो ये मुसलमान की ज़िंदगी में होना चाहिए कि 40-40 दिन में एक कुरान ख़त्म हो जाए, तो ये कुरान ख़त्म कुरान का भी महीना नहीं है। ये इस तरह है कि आप फ़र्ज तो हो ही रहा पहले से, नफिल ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। कुछ लोग कहते हैं मौलाना साहब तरावी तो मतलब सुन्नत है ना पढ़े, तो उसी का तो महीना है ये, उसी सुन्नतों का महीना है ये फराइज के महीना नहीं है, ये सुन्नतों का महीना है, ये नवाफल का महीना है,
یہ مستحبات کا مہینہ ہے، یہ پسندیدہ امور کا مہینہ ہے، یہ حرام سے نہیں مکروہات سے بچنے کا مہینہ ہے۔ حرام سے تو ہمیشہ تم کو بچنا تھا، جب اس پر آؤ گے تب روزے کا فائدہ ملے گا، کیونکہ مہینہ جس کا ہے وہ تو ہم کرتے نہیں، وہ تو عام زندگی میں جو ہم کو کرنی تھی اس کو ہم رمضان میں کرتے ہیں۔ تو تراوی اور تراوی سے زیادہ آگے جتنا زیادہ نفل وغیرہ پڑھ سکے، جتنی زیادہ دعا کر سکے، اس کا مہینہ ہے یہ۔ تو نفلی صدقات آپ کیجئے زیادہ سے زیادہ۔ اور شریعت میں بھی، شریعت میں جو مطالبہ ہے دو چیز ہوتی ہے، ایک قانونی مطالبہ اور ایک قانون سے اوپر کا اصل مطالبہ۔ جب شہری کنٹرول میں نہیں ہوتے تو قانون بنایا جاتا ہے، تو ایک چیز قانون سے اوپر ہوتی ہے، یعنی وہ زیادہ بہتر ہے، لیکن جب قانون بنایا جاتا ہے تو قانون ایسا بنایا جاتا ہے کہ سب فالو کر سکیں، لیکن قانون سے اوپر وہ خاص چیزوں، خاص لوگوں کے لیے ہوتی ہے۔ تو ایسے شرع میں ہے کہ زکوٰۃ جو ہے، زکوٰۃ وہ قانونی مطالبہ ہے، یہ قانونی مطالبہ، لیکن اصل مطالبہ کیا ہے؟ اصل مطالبہ انفاق کا ہے، انفقوا فی سبیل اللہ، بہت آپ کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو کا لفظ قرآن میں آپ کو بہت ملے گا، حدیث میں بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرو کا لفظ بہت ملے گا، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، اور خرچ میں بھی جو پسند ہو، بلائے اس وقت نہیں پاؤ جب تم خرچ نہیں کرو گے وہ جو تم کو پسند ہو بہت۔ تو خرچ کرنا یہ اصل مطالبہ ہے، نفس کی جو تربیت ہوگی وہ خرچ کرنے سے ہوتی ہے، اور یہ زکوٰۃ تو قانونی مطالبہ ہے، تو یہ خرچ کرنے کا مہینہ ہے۔ اور خرچ کیا، خرچ کیسے کرنا، شاید میں نے یہ بات کہی تھی کہ خرچ مطلب آپ باقاعدہ پلان بنا کے خرچ کریں، پلان بنا کے خرچ کریں۔ جیسے مولانا لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ مطلب مولانا لوگ ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ سب مالدار ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ جس کیٹیگری میں ہیں بیشتر علماء خوشحال ہیں، متوسط درجے میں، متوسط درجے میں اکثر علماء خوشحال ہیں، کم لوگ ہیں جو خوشحال نہیں ہیں، بہت سارے لوگ ان کے نیچے ہیں، مطلب ایک بہت بڑا طبقہ ان کے نیچے ہے۔ درمیانی درجے میں سب خوشحال ہوں، سب خرچ کر سکتے ہیں، بس یہ ہے کہ ایک کنٹرول بنائے، مطلب اس میں سسٹم بنائے کہ خرچ کا پلان بنائے آپ۔ جیسے آپ نے دیگر چیزوں کو ایڈجسٹ کیا ہے، گھر کے دیگر ضروریات کو ایڈجسٹ کیا ہے، ویسے یہ بھی ضرورت ہے ہمارے نفس کی، ہمارے دین کی، ہمارے جنت کی، ہمارے رب سے رضا مندی کی ایک ضرورت ہے خرچ کرنا۔ اگر آپ اس کو ضرورت سمجھتے ہیں کہ رب کو راضی کرنا آپ کی ضرورت ہے، جنت میں جانا آپ کی ضرورت ہے، اللہ خوش ہو جائے یہ ضرورت ہے، دین کی ضرورت ہے، نفس کی پاکیزگی کی ضرورت ہے، ایمان کی ضرورت ہے، تو اس ضرورت کے لیے آپ زکوٰۃ وکوٰۃ چھوڑیے، الگ سے رقم خرچ کیجئے، جو ہے فکس کیجئے، رمضان میں متعین کیجئے کہ آپ 2-4 ہزار خرچ کریں گے۔ آپ پہلے سے پلان بنا کے رکھیے، پہلے سے آپ پلان بنا کے رکھیے کہ رمضان آ رہا ہے تو کچھ ادھر ادھر سے ایڈجسٹ کر کے کچھ رمضان میں ضرور خرچ کرنا ہے، اور وہ ہر مہینہ آپ پلان میں رکھیے۔ تو یہ جو خرچ کرنا ہے یہی صحابہ کرتے تھے، ارے ہم تو ضروریات سے زائد نہیں کرتے، وہ ضروریات کو خرچ کیا کرتے تھے، خیر جانے دیتے۔ تو یہ صدقات کا مہینہ ہے، زکوٰۃ کا نہیں، یہاں زکوٰۃ دے کر کے لوگ فارغ ہو لیتے، اور جب بڑھ جاؤ تو کہتے مولانا صاحب ارے وہ تو ختم ہو گیا، اب تو آگے چل رہا ہے۔ وہی آگے کا تو مہینہ تھا یہ، وہی آگے کا مہینہ تھا یہ، وہ تو آپ پر فرض ہے، وہ تو جب جس مہینے میں آپ پہ لاگو ہو گیا اس مہینے میں آپ کو دے دینا ہو، تو آپ نے سسٹم ایسے سمیٹ لیا ہے کہ الگ والا نہ دینا پڑے۔ بہرحال اجتماعی اثر ایک یہ ہوتا ہے کہ پوری فضا تقوی کی بن جاتی ہے، پوری فضا تقوی کی بن جاتی ہے، یعنی کہ چونکہ فرض ہے روزہ، اب روزہ سب لوگ رہ رہے ہیں، تو اس میں جو بے روزہ ہے، جو روزہ چھوڑنے والا ہے، اس کو روزہ چھوڑنے کی دکھا کر کے ہمت نہیں ہوتی ہے، اور اگر ہمت ہونے لگی ہے کہیں تو پھر ہم اپنے زوال پہ ماتم کریں کہ مطلب کھل کے کوئی کھا سکتا ہے، اگر اتنی ہمت ہے، اگر اتنی ہمت ہے سوسائٹی میں کوئی کھل کر کے کھا سکتا ہے تو پھر ہم ماتم کریں، ورنہ یہ ہمت نہیں ہونی چاہیے۔ تو چاروں طرف روزے دار، اور چاروں طرف سب نے اپنا شیڈول روزے کے اعتبار سے بنایا ہوا ہے، اس لیے اس مہینے میں روزہ رکھنا آپ کے لیے آسان ہو گیا، کیونکہ پورا سسٹم ہی، پورا جتنا آپ کا تعلقات ہے، جتنا آپ کا پورا سسٹم ہے، کچھ غیر مسلموں کو وہ بھی رعایت دیتے ہیں،
تو اس فضا کی وجہ سے آپ کے لیے روزہ رکھنا اور اس فضا کا جو دباؤ ہوتا ہے، ماحول کا جو اثر ہوتا ہے، ماحول کا جو دباؤ ہوتا ہے، تو اس دباؤ، اس اثر، اس فضا، اس پاکیزگی کی برکت سے روزہ رکھنا اور اس کے مصائب برداشت کرنا آپ کے لیے آسان ہو گئے، اسی رنگ میں آپ رنگ جاتے ہیں، کیونکہ آدمی جس ماحول میں ہوتا ہے اضطراری طور پہ اسی رنگ میں رنگ جاتا ہے، کچھ نہ کچھ وہ کر ہی لیتا ہے۔ ہر آدمی بھوک کا اور پیاس کا تجربہ خود کر رہا ہے۔ بھوک پیاس کا اگر تجربہ نہ کرتا آدمی تو کتنے لوگ ہیں سمجھ ہی نہیں پاتے کیا ہوتا ہے۔ جو خاندانی مالدار ہیں وہ سمجھ ہی نہیں پائیں گے، جو نسل بعد نسل مالداری چلی آتی ہے۔ مجھے نام نہیں یاد پڑتا جو ہے، اندرا گاندھی کا معاملہ ہے کیا ہے، کبھی لوگ ہڑتال کیے ہوئے تھے، تو اس ہڑتال میں اب اس کی بچی، سونیا گاندھی اس کی بچی ہے، اندرا گاندھی کی بہو ہے، بہو ہے، تو کوئی بچی تھی اس کی جو اس وقت تھی، ہڑتال دیکھا تو اس نے کہا کہ امی جو ہے یہ لوگ کیوں لوگ شور کر رہے، اب روڈوں پہ لوگ کیوں نکلے ہوئے، تو کہا بیٹا روٹی کے لیے۔ دیکھیے جو بھوک کا تجربہ نہیں تو آپ کا تصور کیسا ہوتا ہے، تو کہا امی روٹی نہیں تو کیک کھا لیں، روٹی نہیں تو کیک کھا لیں، مطلب وہ بچی یہ سمجھ ہی نہیں رہی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ روٹی نہ ہو، بھائی ان کے پاس روٹی نہیں ہے تو کیک کھا لیں، کیک نہیں تو کچھ اور کھا لیں، حلہ کیوں کر رہے ہیں، یہ تجربہ ہوتا ہے۔ اب آپ کو منفی دکھایا تب سمجھ میں آیا نا کہ کیسے حاصل ہوتا ہے، ایسے حاصل ہوتا ہے، اگر یہ نہ ہو تو آپ نہیں سمجھ سکتے۔ تو بھوک اور پیاس کا تجربہ ہم بذات خود کرتے ہیں، اور جو ماحول کی شدت کی وجہ اس میں تڑپ پیدا ہو جاتی ہے، آپ کو پریشانی ہوتی ہے، اس پریشانی میں جو پانی وانی آپ ڈالتے ہیں اور لیٹتے ہیں اور اے سی تلاشتے ہیں اور آرام تلاشتے ہیں، تو اس اضطراب کا جو ماحول ہوتا ہے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ دوسرے کے ساتھ وہ ماحول عام دنوں میں کیسا ہوتا ہوگا، پھر اس کو آپ محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ سوسائٹی کے خیر کا بھی امتحان ہے۔ اس میں روزہ جو ہے معاشرتی طور پہ، اجتماعی طور پہ ہم کو اس کے خیر کا پتہ دیتا ہے کہ روزہ جو ہے سوسائٹی کتنے خیر پہ ہے۔ پرانے زمانے میں جو سکتے کا مریض ہوتا، سکتے کے مریض کو جاننے کے لیے کہ زندہ ہے کہ مر گیا ہے، اس کے سامنے شیشہ لاتے تھے، آئینہ ناک پر شاید رکھتے تھے یا کیسے، تو جب اس پر دھبا آ جاتا تھا تو سمجھتے تھے کہ یہ زندہ ہے، اور دھبا نہیں آیا سمجھا کہ مر گیا ہے، تو اس شیشے کے ذریعہ، اس آئینے کے ذریعہ سے اس کی موت کا پتہ کرتے تھے، اگر دھبا آ رہا اثر ہے آئینے پر تو زندہ ہے، نہیں ہے تو مر گیا ہے۔ یہی حال ہماری سوسائٹی کا ہے، اگر رمضان آنے کے باوجود برائیاں نہیں رکتی، رمضان آنے کے باوجود کم تولنا نہیں رکتا، رمضان آنے کے باوجود ہم برائیوں سے نہیں رکتے، تو اس کا مطلب اندازہ ہے آپ کیجئے کہ میں کتنا بیمار ہوں، سوسائٹی کتنی بیمار ہے، کتنی بیمار ہے سوسائٹی اور کتنا بیمار ہیں ہم، اس کا اندازہ آپ رمضان سے کر سکتے ہیں، جس طریقے سے مریض کے مرنے کا اندازہ سکتا کہ مریض کے مرنے کا اندازہ آئینے سے ہوتا ہے، اپنے لوج کیریکٹر کا ہم پتہ کر سکتے ہیں۔ مطلب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر کے بارے میں فرمایا کہ من حرم فقد حرم الخیر کلہ ولا یحرم خیرہ الا محروم، کہ جو اس سے محروم ہو گیا شب قدر سے وہ بھلائی ہی سے محروم ہو گیا، اور بھلائی سے، اس بھلائی سے وہی محروم ہو سکتا ہے جو ایک دم محروم ہو۔ میں اس کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں کہ شب قدر کا اتنا بڑا ڈسکاؤنٹ، مطلب ایک رات کا اتنا بڑا ثواب کر دیا جائے تاکہ ہمارے جو بندے بہت اتنے عمل کی طاقت نہیں رکھتے، کیا ہوتا ہے کہ جب ایک دو دن عمل کرنا ہوتا ہے تو آدمی تھوڑا پلان بنا لیا کرتا ہے، بھائی روز اور کبھی کبھی والے میں فرق ہوتا ہے، لوگوں کے یہاں بھی لوگ بھی نہیں کر پاتے، کبھی ایک دن کسی کو کہیں ریسیو کرنے جانا ہو، دو دن جانا ہو، تو آپ آرام سے کچھ چھوڑ کر کے، کچھ ترک کر کے، کچھ نیند قربان کر کے چلے جائیں گے، لیکن روز نہیں جا پائیں گے۔ تو
तो आदमी कुछ छोड़ के कर लेता है। तो ऐसे ही शबे कदर का मामला है कि उसको कुछ खास कर दिया गया ताकि उतना वो कर सके, और उतना करने पे मतलब लामहदूद सवाब दिया है, लामहदूद सवाब दिया। तो अल्लाह के रसूल फरमाते कि थोड़ा सा करना है और इतना ज़्यादा पाना है, अगर किसी का ईमान इतना कमज़ोर है कि इसको भी नहीं पा सकता तो वो समझो कि वो काम से गया हुआ आदमी है। महरूम मतलब काम से गया हुआ आदमी। मिसाल के तौर पे कहीं सोने के सिक्के बट रहे हों, इसको दौड़ के पहुंचे, चाहे मालदार हो चाहे गरीब हो, अगर बहुत ज़्यादा सोने के सिक्के मिल रहे हों तो जिसके अंदर जितनी पहुँचने की ताकत होगी जल्दी वो पहुँचेगा, यहाँ तक कि लंगड़ा भी होगा तो लंगड़ाते हुए पहुँचेगा, यहाँ तक कि हाथ पैर नहीं ऐसे पलट के जा सकता होगा, ऐसे लेटे लेटे पलट करके तो जाएगा, वही नहीं जाएगा जो इधर भी नहीं हो पाएगा, इधर भी नहीं हो पाएगा, ऐसे मतलब या तो मर गया होगा या कुछ हिल नहीं सकता, यही नहीं जाएगा। इसका मतलब यह है कि अगर हम इसकी भलाई नहीं हासिल कर सकते तो फिर हम महरूम हैं, हमारे अंदर कोई सलाहियत ख़त्म हो गई। यानी जैसे जबान मार दी जाती है बुखार की वजह से और फिर हमको कुछ पता नहीं चलता, मतलब अच्छी अच्छी चीज़ों को हम ऐसे हटा देते हाथ से, दुनिया की बेहतरीन से बेहतरीन नेमतें हमारे पास आती हैं, पानी आता है, खाना आता है, लेकिन बुखार ने हमारी ज़ुबान के जायके को, उसकी सलाहियत को इतना मार दिया है कि हम अच्छी अच्छी चीज़ों को हटा देते हैं, ऐसे गोया हमारे दिल की सलाहियत मार दी गई है कि हम इतनी अजीम चीज़ को हासिल नहीं कर पा रहे। ये अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं। इसी पस मंजर में एक हदीस सुने, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इज़ा कानत अव्वल लैलतिन मिन रमज़ाना सुफ़िदत अश्शयातीन व मरदतुल जिन्न, कि जब रमज़ान की पहली रात होती है तो शैतानों को जकड़ दिया जाता है और सरकश जिन्नातों को बांध दिया जाता है, वगुल्लिकत अबवाबुन नार, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते, फलम युफ्तह मिन्हा बाब, कोई दरवाज़ा नहीं खोला जाता, वफुतिहत अबवाबुल जन्ना, और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते, फलम युगलक मिन्हा बाब, फिर कोई दरवाज़ा नहीं बंद किया जाता, वनादा मुनादिन या बागियल खैरी अकबिल, और एक आवाज लगाने वाला आवाज लगाता है, ऐ भलाई करने वाले पेवस्त हो जा भलाई के अंदर, भलाई पे पिल पड़, टूट पड़ भलाई करने में, वया बागिय शर यकसिर, और ऐ बुराई चाहने वाले ठहर जा। यह हदीस है। दूसरी हदीस है, इजा दखल रमजान, जब रमजान आता है, फुतिहत अबवाब समावात, आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते, वगुल्लिकत अबवाब जहन्नम, और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते, वसुलसिलत शयातीन, और शयातीन मुकैद कर दिए जाते। अब यह हदीस पाक है। इस हदीस में क्या है, अव्वल तो एक चीज है कि हम भले नहीं देख रहे, हमको भले वो जन्नत के दरवाजे खुलते नजर नहीं आए, जहन्नम के दरवाजे बंद होते नजर नहीं आए, पुकारने वाले की आवाज़ नहीं सुनाई दी, लेकिन एहतमाम की शिद्दत देखिए कि जो हमको नज़र नहीं आ रहा अल्लाह तबारक व तआला ने वो भी एहतमाम करके रखा है। यानी हम देख नहीं रहे हैं, हमको नज़र नहीं आ रहा, उसका रंग, उसका नूर, उसका जायका, उसकी खूबसूरती, उसकी दिलकशी कुछ हमको नजर नहीं आ रही, फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने गैब में भी इस महीने के लिए सारा एहतमाम करके रखा हुआ है। दुनिया में सवाबों की सूरत में, माहौल और फजा की सूरत में एहतमाम रखा हुआ, आसमानों में दरवाजे खोल दिए, जन्नत के दरवाजे खोल दिए, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए, पुकारने वालों को पुकार करने पे लगा दिया, जिन्नातों को बांध दिया, शैतानों को कैद कर दिया, एक पूरा शदीद एहतमाम रमज़ान के लिए किया अल्लाह तबारक व तआला ने, ताकि हमारे बंदों को बख्शिश का, मगफिरत का, जन्नत के वसूल का आसान रास्ता मिल जाए। बहकाने वाले शैतान, अब शैतान के बांधने के बाद जो खारजी मुअसर है वो बधा हुआ है, खारजी मुअसर बधा हुआ है। अब हमको ये अंदाजा करना है कि हम कितने इंसान और कितने शैतान, क्योंकि जो गुमराह कर रहा था, जो बहका रहा था, उसे तो बांध दिया गया है, तो इसी वजह से हम इतना कर रहे हैं, उसके बांधने की वजह से हम इतने बड़े बड़े काम ये सब कर रहे हैं, हम वो बांधा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारा नहीं कर रहे हैं और कुछ लोग कुछ नहीं कर रहे,
तो अब हम अंदाजा लगा सकते हैं अपनी बुराई का, अपने बुरे होने का। ये थर्मामीटर है, ये रमजान थर्मामीटर है कि हमको बीमारी कितनी ज्यादा है, बुखार की, उसको हम नाप सकते हैं। हम कितने अंदर से बुरे हैं, हम खुद, यानी खारजी मुअस्सिर बंद है तो खारजी मुअस्सिर बंद होने की सूरत में हम बुराई पर कितना तवज्जो कर रहे हैं, कितना उस पर पिल रहे हैं, उसका अंदाजा जब करें तो हमको अपनी बुराई का अंदाजा होगा, क्योंकि शैतान जो खारजी मुअस्सिर है वो बंद है। हाँ, बहकाने वाले दो तरह के होते हैं, एक खारजी मुअस्सिर, एक दाखिली मुअस्सिर। और खारजी मुअस्सिर में दो है, शैतान और इंसान दोनों, शैतान भी हैं और इंसान भी हैं। कुल औज़ु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन्नास। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवास और खन्नास की बुराई से जो लोगों के सीनों में वसवसे डालता है, तो ये वसवास और खन्नास सुनकर के आपको लगता होगा कि इसे सींगो वाला, दांत निकाले हुए शैतान। तो अगर तस्वूर आता है तो ये इंसान पर भी फिट है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इसी वसवास और खन्नास के बारे में क्या कहा, मिनल जिन्नति वन्नास, जिन्नातों में से भी ये वसवास और खन्नास होता है और इंसानों में से भी होता है। तो जिन्नातों को तो बांध दिया है सरकश, लेकिन इंसान छूटे हुए हैं। तो एक खारजी मुअस्सिर है जो इंसानों में शैतान है, जो इंसानों में बदमाश हैं, जो इंसानों में बुरे हैं, वो आपको तरह तरह से बुराई का तकाजा करते हैं। तो आपको उनसे बचना है, उनसे बचना इसलिए ज़रूरी है, उनको इसलिए नहीं बांधा गया है कि फिर उन हिसाब का आपको पड़ेगा। तो इसलिए उनका तजर्बा करना वो एकदम हमेशा का साबिका है, उनका तजर्बा करना, उनसे महफूज रहने की प्रैक्टिस करना ज़रूरी है, और आपको अपने नफ्स को जानना ज़रूरी है कि मैं कितना बुरा हूँ। ये बंधन इंसान को, ये जो बांधा हुआ, तो हम दोबारा ताकत अपनी हासिल करते हैं ताकि हमारी रमज़ान के बाद वाली ज़िंदगी में यही ताकत हमको काम दे, हमको वो ताकत काम देती है रमज़ान के बाद की ज़िंदगी में। कि जंग का पॉइंट ही यही है कि दुश्मन को पसपा करके और अपनी फ़ौज फिर बहाल कर लिया जाए। तो दुश्मन पसपा है, शैतान बंधा हुआ है, रमज़ान का माहौल है, कहीं भी सहरी मिल जाएगी आपको, रात में भी आपको सहरी मिल जाएगी। सुन्नत का रोज़ा रखना हो तो घर में नहीं आसानी से मिलती है, लोग शाम का बनवा के फ्रिज में रख लेते, उसके बाद गर्म करके खाते, या वो भी नहीं, कभी कोई नहीं उठ सका तो पानी पी के सुन्नत का रोज़ा रह लिए, नफिल का रोज़ा। आपको हर जगह सहरी नहीं मिल जाएगी, घर से बाहर हैं तो आसान नहीं है मिलना, लेकिन रमज़ान का माहौल अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल से ऐसा है कि आपके लिए सब कुछ आसान है। कहीं भी इंशाअल्लाह आपको सहरी मिल सकती है, कहीं भी इंशाअल्लाह आपको इफ्तारी मिल सकती है, और मतलब हर जगह एक ऐसा एहतमाम होता है कि आपके लिए अमल करना आसान होता है, और जो दुश्मन है वो तो बांधा हुआ है। तो इससे हम बड़ी ताकत हासिल करते हैं। एक चीज़ इसी रमज़ान में इतिकाफ होता है। इतिकाफ का मतलब ये हुआ कि पहले रोज़े से लेकर के 20वें रोज़े तक अल्लाह से जुड़ने की, उससे राबता करने की, उसको खुश करने की तड़प बहुत तेज हो गई है, और तरबियत 20 दिन में बहुत पुख्ता हासिल कर ली है, और 10 ही दिन रह गया है, और बंदे मोमिन अब तड़प रहा है, अब क्या करें, 10 ही दिन रह गए, बहुत कुछ हासिल नहीं, तड़प उसकी भड़क गई है, तड़प को भड़काने के लिए है, तलब को भड़काने के लिए है, अल्लाह की रिजा मंदी को एहसास करने के लिए है। तो तड़प उसकी भड़क उठी है, दिन कम रह गए हैं, घर के मामलात, तिजारत के मामलात, लोगों के मामलात, जिंदगी की मसरूफियात, तमाम तर मामलात ने इतना घेर के रखा कि अल्लाह की खातिर जितना तवज्जो करना था उतना कर नहीं सके। क्या करें, कैसा कुछ हो कि बस पूरा लग जाए। तो कहा चल एतिकाफ कर ले, तेरी तड़प का इंतज़ाम यह है कि अब कट जा, पूरी दुनिया से कट जा, घर मुआशरे से कट जा, सब से कट करके मस्जिद के एक गोशे में अब तू है और तेरा अल्लाह है। अब आसमान से नूर की किंदीलें लटक रही हैं जो तेरी पेशानी में जाकर के घुस रही हैं।
तेरी आंखों में नूर उतर रहा है, तेरे कानों में नूर उतर रहा है, तेरे रोए रोए में नूर उतर रहा है। अल्लाह की खुशनोदी, उसकी रजामंदी उस छोटे से गुफा में, उस छोटे से गोशे में बरस रही है और नूर गुफाओं में उतरता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत गारे हिरा में मिली थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तारीकियों में अल्लाह को पुकारते थे। इबादतें, आवाजें, दुआएं रात की तारीकियों में सुनी जाती हैं, तन्हाइयों में सुनी जाती हैं। जब पूरी दुनिया सो रही हो, कायनात सो रही हो, चारों तरफ सन्नाटा हो, परिंदों ने बोलना बंद कर दिया हो, रात की तारीकी हो, तो तुम्हारे दिमाग से नूर निकलता है, तुम्हारी आंखों से नूर निकलता है, तुम्हारे मुंह से नूर निकलता है, तुम्हारा दिल होता है और अल्लाह का अर्श होता है, दरमियान में कोई नहीं होता है। आंसू बहते हैं, आंसू पोछते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, पुकारते हैं, मौला से अपनी हर बुराई बयान करते हैं, तौबा करते हैं। इलाही तूने ही इस्लाम दिया है, चला भी दे। इलाही तूने ही दिल दिया है, दिल तेरी दोनों उंगलियों के दरमियान है। इलाही मैं कमजोर हूं, इलाही मैं नातवा हूं, इलाही मैं बुजदिल हूं, इलाही मेरे बदन में ताकत नहीं, मेरे दिल में ताकत नहीं, इलाही मेरी आंखों को झुका दे, इलाही मेरे कानों को बचा दे, इलाही मेरे हाथों को बचा दे, इलाही मुझे अपने दीन पे साबित कदम कर दे। आप होते हैं, आपका अल्लाह होता है। तादेर रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, उठते हैं तो ऐसा लगता है सीना हल्का हो गया है। यही काम 10 दिन के अंदर करना है, यही एतकाफ में होता है। आप अपने अल्लाह से पूरे तौर पे जुड़ जाते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, कहने के लिए बात बहुत है। हमारे अहले हदीस भाइयों में बड़ा हरदम जो है मसले मसाइल ठूंसे रहते हैं। हम लोग भी बड़े आदी हो गए हैं, कुछ करें ना करें लेकिन मसले बहुत ठूंसते हैं। शरीयत का इल्म बहुत ज़रूरी है, बेहतर है, लेकिन सख्ती ना आने पाए दिलों में। बहुत ज़्यादा मसाइल में घूम घूम कर घुसने की जो आदत है और कसरत सवाल की जो आदत है, दिलों में सख्ती पैदा हो जाती है। इसलिए दिलों की सख्ती को निकालिए, अल्लाह तबारक व तआला से जुड़िए, उससे राबता बनाइए, उससे ऐसा राबता बनाइए आप कि कोई आपको गाली दे दे तो दिल में आए अभी अल्लाह से कह दूंगा। बाप का बेटे का जो बाप से राबता होता है, माँ से जो राबता होता है, बड़ा भाई ठोकर मारता है, गांव का कोई बच्चा ठोकर मारता है, शहर का कोई मार देता, मैं अपनी अम्मी से जाके बोल दूंगा, ऐसा राबता है उसको, ऐसा उसने समझा है अपनी माँ को। क्या जाने नन्ना, पता नहीं उसकी माँ झगड़ा कर सकती कि नहीं कर सकती लोगों से, लेकिन उसका राबता ऐसा है, वो हर बात में अम्मी से बोल दूंगा। ऐसा होना चाहिए, कहीं ठोकर लगे, कहीं परेशानी हो, अल्लाह से कह दूंगा। कुछ मुसीबत आए, अभी अल्लाह से दुआ करता हूँ। कुछ खुशी आए, अल्लाह तूने दे दिया। इस तरह आपका राबता अल्लाह तबारक व तआला से होना चाहिए। राबते टूटते रहते हैं, राबते कमज़ोर होते रहते हैं। हादसात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी, असबाब, शहवात, ख्वाहिशात, मुआमलात, ये तमाम चीज़ें मिल करके हमारे राबतों को कमज़ोर करती हैं। बिलाशुबा हमारा और आपका सबका होता है, लेकिन फिर लौट आया कीजिए, फिर संभाल लिया कीजिए, और ये रमज़ान उसके लिए ख़ास महीना है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बारे इलाहा हमको, आपको, सबको रमज़ान की सआदतें नसीब फरमाए, उसकी बरकतें नसीब फरमाए। हम इंशाल्लाह अहद करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान ख़त्म करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हम ज़्यादा से ज़्यादा कुरान ख़त्म करेंगे, नवाफिल का अहतमाम करेंगे, तरावी का अहतमाम करेंगे, कुरान सुनने का अहतमाम करेंगे। अल्लाह तौबा करेंगे, दुआएँ करेंगे, गिड़गिड़ाएंगे, अल्लाह तुमसे राज़ी हो जा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।